आज हमारे वर्कशॉप पे आई टोयोटा की फॉर्च्यूनर। कस्टमर कंप्लेन था कि ये ब्रेक मारने पे आवाज़ कर रही है, तो हम फाइनली हमने चेक किया तो इसमें जो पीछे का ब्रेक शू है, ब्रेक पैड है, वो बिल्कुल ही घस गया है और बिल्कुल ही ख़त्म है। पूरा लोखंड पे रगड़ के चल रहा था। तो हमने इनसे पूछा कि आप सर्विस कब करवाए थे गाड़ी की। तो इन्होंने कहा कि हम 22-23 भी खराब। तो इन्होंने बताया कि 22-23 मॉडल गाड़ी है और समय समय पे हम सर्विस करवाते हैं। इसकी सर्विस टाइम टू टाइम हम सर्विस सेंटर पे ही कराते हैं। तो कहीं ना कहीं देखने से पता लग रहा है कि ये सर्विस सेंटर वालों की कहीं ना कहीं कमी है, नहीं तो ये रास्ते में इस तरह से कस्टमर फंसते नहीं। ठीक है, ब्रेक डिस्क तो तुरंत अवेलेबल है नहीं, तो हम इसमें सिर्फ ब्रेक पैड चेंज करके इनको देने वाले हैं, ताकि इनको जाना 1000 से 1200 किलोमीटर और बिना रुकावट। इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।